हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपको ये लाए हैं अघोरी नाम की सबसे बेहतरीन अरबी शायरी। अगर शायरी के एक लाइन भी आप लोगों को पसंद आएगी दोस्तों, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना देर के हुए इस शायरी को स्टार्ट करते हैं। किसी को फूलों से मोहब्बत है तो किसी को कांटों से मोहब्बत है। किसी को फूलों से मोहब्बत है तो किसी को कांटों से मोहब्बत है। हम तो बस उनसे मोहब्बत करते हैं। हम तो बस उनसे मोहब्बत करते हैं जिन्हें हमसे मोहब्बत है, जिन्हें हमसे मोहब्बत है।